मेरा नाम बटुक महाराज सरकार। ले चलता हूँ आपको काली जी का दर्शन दिखाने, और दर्शन के बहाने आपको एक उपाय भी बता दूंगा। वो उपाय करने से भी आपके शत्रुओं का शांति, शत्रु दूरी बनाने का। तो इसको आप करिए उपाय, बहुत अच्छा रहेगा। चलिए आपको ले चलता हूँ। ये दक्षेश्वरी काली है, काली कलकत्ते वाली, त्रिभुवन अजय खप्पड़ वाली माता। या देवी सर्वभूतेषु शक्ति रूपेण नमस्तस्यै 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 नमस्तस्यै। कहा जाता है कि महाकाली, महालक्ष्मी, महासरस्वती का पूजा करने से कोई भी घर में दिक्कत हो, परेशानी हो, तुरंत ठीक कर देती है। इसीलिए कहा जाता है कोई भी महामारी रोग आता है, जैसे अभी कोरोना आया था, तो उसमें हम लोग जयंती मंगला काली भद्रकाली कपालिनी दुर्गा क्षमा से ये हम लोग रोज करते थे। इतना करते थे कि एकदम जिससे लग रहा है कि माई साक्षात बैठी हैं। तो काली जी का भी को दिया जलाना हो तो घी का दिया जलाइए घर में, काली जी के नाम से शांति चाहिए। तो शत्रुओं से शांति चाहिए तो काली जी को दिया जलाइए। मंगलवार और शनिवार, मंगलवार शनिवार मत जलाइए। इसको 21 दिन जला के देखिए, आपको कुछ तो कुछ चेंजिंग आने लगेगा, शत्रुओं से शांति मिलने लगेगा। इसको करिए और कोशिश करिए मंदिर में, काली जी के मंदिर में शनिवार को दान करिए कोई चीज़। कहा जाता है महाकाली माता पार्वती जी के रूप है, ऐसा इनको। और काली जी का पूजा करने के समय, और जब दिया जब नष्ट में ख़त्म हो जाए तो बटुक भैरवनाथ के नाम से कपूर जला दीजिए, उससे और तुरंत आपका काम होगा। इसको करके देखिए, आपका काम तगड़ा होगा। और कोई दिक्कत हो कमेंट में आप पूछ सकते हैं मेरे, हम आपको बता दूंगा। मेरा नाम बटुक महाराज सरकार। जो मैं आपको उपाय बताया उसे उपाय को करिए, बहुत तगड़ा काम होता है। 21 दिन तक जिया दिया जलाना। कोई भी चीज़ पूछना हो तो कमेंट में पूछ लीजिएगा, मैं आपको बता दूंगा। तो कोई भी परेशानी हो, शत्रु से भय लग रहा हो, किसी का पैसा भी अब ले लिया नहीं लौटा पा रहे, तो काली जी के दिया जलाने से शांति मिल जाएगा। फिर उसको आप धीरे धीरे पैसा दे दीजिएगा, ये उपाय काली जी कर देंगी। और लास्ट में बटुक भैरव को कपूर जला दिए भैरवनाथ के। तो ले मेरा वीडियो शेयर कमेंट लाइक करिए। जय महाराज। आप पे कृपा बरसरे काली माता का।